सो थैंक यू गाइज एवरीवन जिन्होंने भी मेरे पिछले वीडियो पे काफ़ी अच्छा सपोर्ट किया है 10,000 वाले गेमिंग पीसी बिल्ड वाले वीडियो पे। तो यार उसी को लेके मैंने सोचा कि क्यों ना एक और बजट बिल्ड किया जाए, और मैं आज का जो वीडियो है इसमें 12,000 का गेमिंग पीसी बनाने वाला हूँ। और ये जो पीसी बनाने का मेन पर्पस मेरा यही है कि मैं देखना चाहता हूँ कि हम कितने कम बजट तक जाके एक गेमिंग पीसी बना सकते हैं और उसमें अच्छे खासे गेम्स खेल सकते हैं और अच्छे खासे FPS निकाल सकते हैं। तो हे गाइस, मैं विवेक, आप देख रहे हो टेक कम्युनिटी यूट्यूब चैनल। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो ये सब्सक्राइब बटन दबा के यार सब्सक्राइब कर लो। यार आप लोग करते नहीं हो सब्सक्राइब, तो यार सब्सक्राइब करना जरूरी है, कंपलसरी है। और ये बेल नोटिफिकेशन आइकन दबा देना ताकि मेरे लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको इंस्टेंट मिलती रहे। सो गाइज यार बात करते हैं डायरेक्ट मुद्दे की कि 12,000 रुपये में क्या एक गेमिंग पीसी बनाना पॉसिबल है, वो भी सारे नए पार्ट्स को लेकर। तो यार आज की वीडियो में हम कोई भी सेकेंड हैंड पार्ट या फिर यूज्ड पार्ट नहीं लेने वाले, हम सब नया पार्ट परचेस करेंगे और उसके बाद हम एक बनाएंगे गेमिंग पीसी जिसमें आप अच्छे खासे गेम्स खेल सको। हालांकि 12,000 में आप ये एक्सपेक्ट मत करना कि भाई आपको अल्ट्रा लेवल की परफॉर्मेंस मिलेगी, 60+ FPS मिलेंगे। अगर आप ऐसा सोच रहे हो तो यार आप अभी स्किप कर दो इस वीडियो को। ये वीडियो स्पेशली उन लोगों के लिए है जो कि बजट गेमर्स है। और मैं यार ट्राई करूँगा कि लास्ट में वीडियो के एंड में मैं बेंचमार्क डाल दूँ ताकि आप लोगों को पता चल सके कि ये पीसी एक्चुअल में कैसा परफॉर्म करता है। तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखना। सो यार 12,000 का गेमिंग पीसी बनाना काफ़ी टफ टास्क है। अगर हम Ryzen 3 2200G के साथ भी जाते हैं तो जो प्रोसेसर है वो खाली 7,000 कॉस्ट करता है, यानी कि उसमें आपको ग्राफिक कार्ड तो अलग से नहीं परचेस करना था। बट 7,000 उसके बाद 4-5 हज़ार ही बचते तो पूरा पीसी नहीं तैयार हो पाता। तो इसके लिए हमने यार काफ़ी पुराना प्रोसेसर चूज़ किया, बट ये अभी भी अच्छा प्रोसेसर है उन लोगों के लिए जो कि एकदम उनका बजट स्ट्रिक्ट है और 12,000 से आप ज़्यादा नहीं जा सकते हो। तो आई थिंक वन ऑफ द बेस्ट प्रोसेसर है। नाउ ये जो प्रोसेसर है ये काफ़ी पुराना प्रोसेसर हो चुका है, 2013-2014 में लॉन्च हुआ था। AMD की तरफ से आने वाला है ये प्रोसेसर Athlon 200GE। नाउ ये प्रोसेसर काफ़ी बढ़िया प्रोसेसर है। अगर आप लोग एक गेमर हो तो आई होप कि बहुत सारे जन ये प्रोसेसर शायद पहले यूज़ कर चुके होंगे। बट जो लोग यार एकदम सस्ते में बजट वाला पीसी बिल्ड करना चाहते हैं, नया पीसी नए पार्ट्स लेके, तो ये प्रोसेसर वन ऑफ द बेस्ट चॉइस है उनके लिए, क्योंकि ये प्रोसेसर खाली 3500 रुपये में आता है और जो वैल्यू ऑफर करता है ना वो लेजेंडरी वैल्यू ऑफर करता है। मतलब प्राइस टू परफॉर्मेंस इसकी बहुत ज़्यादा है। और ट्रस्ट मी गाइज, मैं आपको जब लास्ट में बेंचमार्क दिखाऊंगा तो आप लोग शॉक हो जाओगे कि एक ड्यूअल कोर का प्रोसेसर इतना अच्छा कैसे परफॉर्म करता है। अब यहाँ पे थोड़ी टेक्निकल डिटेल्स जान लेते हैं इस प्रोसेसर की। यहाँ पे आपको मिल जाता है 35 वोट का TDP, 3.2 गीगाहर्ट्ज़ की यहाँ पे आपको मैक्स स्पीड मिलती है आपको। और ये जो प्रोसेसर सपोर्ट करता है 2666 मेगाहर्ट्ज़ वाले रैम को, यानी कि 2666 मेगाहर्ट्ज़ तक आप इसमें रैम चला सकते हो। अगर आप 3,000 का लगाओगे तो ऑटोमेटिकली डाउन क्लॉक होके 2600 मेगाहर्ट्ज़ पे ही रन करेगा। तो आप 2600 या 2400 मेगाहर्ट्ज़ की लो, ताकि फर्दर अगर 2400 मेगाहर्ट्ज़ की लेते हो तो उसको थोड़ा सा ओवरक्लॉक करके 2600 कर देना, तो भी आपको अच्छी वैल्यू ऑफर कराएगा। और इसमें आपको वेगा 3 का ग्राफिक भी मिल जाता है, मतलब कि आपको एक एक्सटर्नल ग्राफिक कार्ड परचेस करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो जो हमारा बजट है 12,000, उसके हिसाब से ये प्रोसेसर फिट बैठता है। और साथ में आपको अभी भी ये अमेजॉन पे मिल जाएगा, 1 ईयर की आपको ऑन साइट वारंटी भी मिलेगी इस प्रोसेसर को। और अगर आपको परचेस भी करना है तो नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहाँ से जाके आप परचेस कर लोगे। तो प्रोसेसर के लिए हमने ये चूज़ कर लिया। अब ये 2 कोर और 4 थ्रेड्स वाला प्रोसेसर है जो कि 3500 के हिसाब से ठीक ठाक है, काम हमारा चल जाएगा। नाउ नेक्स्ट थिंग यार, एक मदरबोर्ड। अब B450 तो आप ले नहीं पाओगे, तो जो हमको मदरबोर्ड चूज़ करना था वो एकदम ऑब्वियस सी चॉइस होनी चाहिए, क्योंकि A320 इस बजट के हिसाब से एकदम फिट बैठता है। 3500 रुपये में आपको MSI का DS2 मदरबोर्ड मिल जाएगा A320 के हिसाब से। अब एकदम बेसिक सा मदरबोर्ड है यार, ज़्यादा कुछ एक्सपेक्ट मत करना इससे। यही कि आप फ्यूचर में अगर प्रोसेसर अपग्रेड करना चाहो तो कर सकते हो, थोड़ा बहुत फ्यूचर प्रूफ भी है। ये मदरबोर्ड डायरेक्ट आउट ऑफ द बॉक्स Ryzen 3 प्रोसेसर को सपोर्ट करता है, 3rd जनरेशन वाले प्रोसेसर को। तो अगर आप फ्यूचर में ये प्रोसेसर निकाल के 3400G या फिर 2200G भी लगाओगे तो आप आराम से इसमें चला सकते हो। मतलब थोड़ा सा फ्यूचर प्रूफ ये मदरबोर्ड हो सकता है। और इसके लिए ये मदरबोर्ड काफ़ी वैल्यू भी अच्छी ऑफर कराता है। यहाँ पे आपको SSD का सॉकेट भी मिल जाएगा, आप SSD इसमें आराम से अपनी चला पाओगे। तो आप ये वाला मदरबोर्ड हमने चूज़ कर लिया A320, 3500 रुपीज़ में आता है, अमेजॉन पे आपको आराम से मिल जाएगा। नाउ जो यार थर्ड थिंग, अब यार हमको एक रैम लेना था। तो ये जो मैंने
पूरा का पूरा जो कॉम्बो लिया है ये मैंने कॉम्बो में ले लिया, क्योंकि मेरे हिसाब से कॉम्बो में मुझे काफ़ी सस्ता मिल रहा था। मैं यहाँ पे आपको डायरेक्ट कॉम्बो का लिंक भी डाल दूंगा, तो वहाँ से आपको ये तीनों चीज़ सस्ते में मिल जाएगी। यहाँ पे मुझे क्रूसियल का रैम मिल रहा था 2400 मेगाहर्ट्ज़ का, 4 GB का सिंगल स्टिक था। अब नाउ 2400 मेगाहर्ट्ज़ मैंने आपको बोला था कि आप 2400 मेगाहर्ट्ज़ अगर लेते हो तो आप इसको थोड़ा सा ओवरक्लॉक कर दो 2600 मेगाहर्ट्ज़ तक, तो आपको थोड़ा अच्छा और परफॉर्मेंस मिलेगा 200 हर्ट्ज़ ओवरक्लॉक करने में, और कुछ दिक्कत भी नहीं आएगी, हीट वीट का भी ज़्यादा इश्यू नहीं आएगा। थोड़ा सा ओवरक्लॉक करके चलाओ, ताकि ये जो प्रोसेसर जितनी फ्रीक्वेंसी वाले रैम को सपोर्ट करता है तो उतना आप इसको फ्रीक्वेंसी प्रोवाइड करा सको, तो इसके लिए हमने ये वाला लिया। अब कॉम्बो में ये तीनों चीज़ प्रोसेसर, रैम और मदरबोर्ड आपको 8,928 रुपये में मिल जाएगा। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो यार 8,900 रुपये में बेस्ट, मतलब वैल्यू फॉर मनी कॉम्बो आप इसको कह सकते हो। तो यहाँ पे हमारा 3 चीज़ कंप्लीट हो गया था। नाउ हमको एक SMP चाहिए था, और जैसा कि आप लोग जानते हो कि ये जो हमारा जो टोटल सिस्टम है, ये मतलब प्रोसेसर है वो खाली 35 वोट की TDP के साथ आता है। मतलब अगर आपका SMP 350-400 वोट का भी रहेगा तो आराम से आप रन कर सकते हो इस पूरे सिस्टम को 300 वोट वाले SMP के साथ भी। तो हम लोग यार ज़्यादा पैसा SMP में खर्चा नहीं करेंगे। सो नाउ यार SMP जो हम लोग लेंगे वो सर्कल का 400 वोट का SMP है। अब ये कोई बढ़िया ब्रॉन्ज 80+ ब्रॉन्ज रेटिंग के साथ नहीं आता है। आप 800 रुपये में इतना कुछ एक्सपेक्ट भी मत करो। बेसिक सा SMP है। आपका जो प्रोसेसर है वो 35 वोट की TDP है। नॉर्मल अगर आप 300 वोट का SMP भी डालोगे इस सिस्टम में तो डेफिनेटली वो आराम से चल जाएगा। तो इसके लिए हमने ये सर्कल का SMP लिया है। 500 वोट 400 वोट का SMP है, और 800 रुपये में काफ़ी अच्छी वैल्यू ऑफर कराता है। अब ये यार उतना अच्छा खासा SMP नहीं है, बट फ्यूचर में अगर आप चाहो, अगर आप प्रोसेसर भी अपग्रेड करोगे तो भी आप इस पे चला सकते हो, आपको SMP अपग्रेड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। नाउ यार हमको एक चाहिए था अब SSD, तो 120 GB की हमने SSD लगाई है। WD की तरफ से आती है ये SSD, काफ़ी ठीक ठाक सी SSD है, बेसिक सी SSD है। अब यार हार्ड डिस्क के लिए हमारे पास पैसे नहीं बचेंगे, 12,000 रुपये में इतना ज़्यादा हमारा बजट नहीं है, तो इसके लिए हमने ये वाला SSD लगा दिया 120 GB का। और इससे जो आपके एप्लीकेशन है वो काफ़ी क्विक रिस्पॉन्स करेंगे, आपके जो गेम्स है वो थोड़ा जल्दी ओपन होंगे। यहाँ तक कि आप जब विंडोज़ को चालू करते हो तो ऐप ओपनिंग टाइम भी आपका एकदम बढ़ जाएगा, क्विक रिस्पॉन्सिव हो जाएगा, और विंडोज़ चालू भी फटाफट हो जाएगा। यानी 5 से 10 सेकेंड के अंदर आपका PC जैसे ही आप ऑन करोगे वो रनिंग कंडीशन में, वर्किंग कंडीशन में आ जाएगा। तो SSD और हार्ड डिस्क में यही कुछ डिफरेंस है। तो इसके लिए 120 GB का अभी SSD डाल देते हैं। बाद में अगर आपके पास फ्यूचर में पैसे होंगे तो आप 500 GB का हार्ड डिस्क डाल सकते हो, या तो 1 TB का हार्ड डिस्क डाल सकते हो। तो ओवरऑल जो हमारा बिल्ड है वो ऑलरेडी कंप्लीट हो चुका है, बस हमको एक कैबिनेट चूज़ करना था। तो यार कैबिनेट के लिए हमारे पास ज़्यादा पैसे नहीं थे, तो मैं आपको सजेस्ट ये करूँगा कि आप नॉर्मली 1000 से 1500 रुपये में कोई कैबिनेट ले लो, सस्ता था। क्योंकि ये जो PC है अभी यार एस्थेटिक पे अगर आप ध्यान दोगे तो वही पैसे आप बचा के इसके परफॉर्मेंस पे लगा सकते थे। 4 GB की जगह 8 GB रैम लगा सकते हो। तो इसके लिए एकदम सस्ता सा कोई ले लो, मतलब कैबिनेट। और मैं आपको अगर सजेस्ट करूँगा, अगर आपको तगड़ा कैबिनेट चाहिए जिसमें आप एस्थेटिक लुक भी पा सको, तो चिपट्रॉनिक्स की तरफ से MX1 भी आप डाल सकते हो। इसमें आपको फ्रंट में एक RGB स्ट्रिप मिल जाएगी और पीछे एक 120 mm का ARGB फैन मिल जाएगा। ओवरऑल अच्छा कैबिनेट है, मतलब 2200 रुपये में आपको मिलता है। बट अगर आप एस्थेटिक पे ध्यान नहीं देना चाहते हो तो वही पैसे बचा के थोड़ा बहुत सस्ता वाला कैबिनेट ले लो और 4 GB का रैम और डाल देना, तो आपको परफॉर्मेंस और अच्छी मिलेगी काफ़ी 8 GB में। तो ओवरऑल जो हमारा बिल्ड है ये ऑलरेडी कंप्लीट हो चुका है। मैं आपको थोड़ा बहुत बेंचमार्क दिखा देता हूँ। अब बेंचमार्क देखने ला, ताकि आप लोगों को पता चल जाएगा कि ये PC कैसा है। सो यार बेंचमार्क देखने के बाद आप लोगों को आइडिया आ ही गया होगा कि ये PC कैसा परफॉर्म करता है रियल सिनारियोज में। और ये PC मैं उन्हीं लोगों को सजेस्ट करना चाहूँगा जो लोग यार ज़्यादा हैवी गेम्स नहीं खेलते हैं। नॉर्मल गेम्स अगर आपको खेलना है, फोर्टनाइट, PUBG, ML लीटर पे, तो ये सब गेम्स नॉर्मली ये चला लेगा। 30 से 40 FPS मिलेंगे GTA जैसे गेम्स में भी। तो यार ज़्यादा एक्सपेक्ट मत करना। बट अगर आपके पास ज़्यादा पैसे हैं तो आप 20,000 30,000 वाला PC बिल्ड करो, आपको थोड़ा अच्छा वैल्यू मिलेगा और फ्यूचर प्रूफ PC रहेगा। बट ये PC उन लोगों के लिए था जो लोग मुझसे कुछ दिनों से मुझसे डिमांड कर रहे थे कि भाई 12 से 15,000 में एक PC बनाओ नए पार्ट्स का यूज़ करते हुए। तो उन लोगों के लिए मैंने ये PC बिल्ड किया है। सो गाइस बताना जरूर यार कैसा लगा ये PC बिल्ड। अगर आप लोगों को PC बिल्ड अच्छा लगा होगा तो यार एक लाइक जरूर कर देना। काफ़ी सस्ता PC बिल्ड है, 12,000 रुपये में गेमिंग PC बनाना मतलब काफ़ी मुश्किल काम है। और यार एम करते हैं इस वीडियो पे 100 लाइक्स का। आप लोग यार डेफिनेटली कम लाइक एम है, आप पूरा कर देना प्लीज़।
अगर आप सपोर्ट करना चाहते हो तो कुछ भी यार, नीचे अमेजोन की लिंक है डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से जाके कुछ भी करो, चैनल को सपोर्ट मिलेगा। तो बस आज की वीडियो में इतना ही, मिलता हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, सी यू।